क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपका पेट अचानक से ऐसे ऐसे आवाजें निकालने लगा हो और इसे सुनकर 90% लोगों को तो ऐसा ही लगता है कि ये आवाजें भूख लगता है तभी करता है, पर इसका असली कारण तो किसी को नहीं पता है। देखो, ये गड़गड़ाहट केवल भूख के लिए नहीं होता है। जब आपका पेट और आंख खाली होता है तो ये आगे के भोजन के लिए सिकुड़ना शुरू कर देता है, जैसे एक फूला हुआ बैलून से हवा निकलता है। वैसे तो ये पेट का आवाज करना बिल्कुल नॉर्मल होता है, लेकिन जब लोग भूखे होते हैं तो ये गड़गड़ाहट और भी ज्यादा तेज सुनाई देता है, क्योंकि खाली पेट में हवा और डाइजेस्टिव जूसेस भी मूव करते हैं जो ग्राउलिंग साउंड निकालता है।